कुल साचे दरबारी की जय। माँ जगदम्बनी की जोत, अष्टमी की जोत का इतिहास। बोल साचे दरबारी की जय। ढाके के नजदीक रतनपुर नगर सुखधाम था, रहती थी वहाँ कामनी जय देवपति का नाम था। एक पुराना देवी का मंदिर था बाहर गांव के, पूजते थे श्रद्धा से नर नारी वहाँ जहाँ गांव के। डेढ़ साल का बच्चा था इकलौता उनका नौनिहाल, जिसकी खातिर पूजते थे भगवती को सालों साल। आए नुराते तो मेला माता के मंदिर लग गया, सप्तमी के दिन पति से पत्नी ने यूं कहा। मुन्ने को मत्था टिकाने मैंने मंदिर जाना है, काम से वापिस बताओ आपने कब आना है। आऊंगा संध्या समय जय देव कहकर चल दिया, खुशी खुशी काम से अपने में जाकर लग गया। कामनी ने बच्चे को कपड़े नए पहना दिए, सब इकट्ठा पूजा के सामान उसने कर लिए। संध्या को जय देव घर आया तो घबराए हुए, काम सेवा चुलते दोनों हाथ फैलाए हुए। कामनी बोली सुबह से कर रही हूँ इंतजार, चलो माँ के दर्शनों को मैं तो बैठी हूँ तैयार। बोला झुलझुला कर पति से, पति थक गया मैं काम से, चलूँगा फुर्सत मिलेगी जब मुझे आराम से। पत्थरों की मूर्ति तो ये सभी बेकार हैं, इनकी भक्ति करने वाले भी सभी माकार हैं। कामनी ने हाथ जोड़ शांति से यूं कहा, भगवती जाने स्वामी आपको क्या हो गया। जगत जननी मैया को है नातना पत्थर कहो, जिसका है विस्तार जग में उससे तो डर कर रहो। झगड़े के बाद दोनों बच्चे को लेकर चल दिए, एक गुस्से में तथा एक भक्ति में सर नीचे किए। माता के मंदिर में जाकर जय देव बाहर रुक गया, चलो अंदर सर झुकाओ कामिनी ने फिर कहा। बोला इस पाखंड से मैं कामनी बेजार हूँ, जगह जगह झुकना को हर झुकने को मैं हर दिन ना तैयार हूँ। कामनी ने कहा अच्छा नन्ने को लाओ इधर, सर झुका कर माँ के चरणों से अभी चलते हैं घर। पति बोला बच्चे ने सोने का पहना हार है, और मंदिर के अंदर भीड़ बेशुमार है। नन्ने को इस हाल में तुम रहने दो मेरे ही पास, तुम मुझको तो इन बातों पर नहीं जरा भी विश्वास। सुन पति की बात आंखों में मैं आंसू बह गए, भाव श्रद्धा के सभी कुछ दिल में ही दिल रह गए। रोटी मंदिर में गई माता के आगे सिर झुका, देख कर अपमान माता से घबरा कर कहा। जगत जननी दाती मेरे नन्हे की रखवाली कर, लड़का वह मासूम है बाहर खड़ा माँ तेरे दर। मेरे स्वामी जी की बातों पर न देना ध्यान तुम, हम अनाथों पर हमेशा रहना मेहरबान तुम। भैया मेरी जिंदगी में वह भी दिन क्या आएगा, श्रद्धा भक्ति से मेरे स्वामी मुझे खुद लाएगा। सर झुका कर मंदिर से बाहर आई ले आराम को, श्रद्धा और भक्ति से करती दाती का ही ध्यान वो। इतने में कुछ छोटी छोटी लड़कियां आई वहां, नन्ने को गोदी लिए जय देव ठहरा था जहां।
कामनी ने सबके हाथों में वे पैसा धर दिया, भगवती की लाडली कन्या को खुश उसने कर दिया। झिड़क कर जय देवी बोला, जल्दी से अंदर चलो, इनको देखकर दान पैसा डालू तुम जाया करो। नन्हे को कंधे लगाकर वहां से रवाना हो गया, रास्ते में आते आते नन्ना बच्चा सो गया। घर में आ जयदेव ने पिंगूड़े में लिटा दिया, एक दो देकर हुलारे बच्चे को सुला दिया। पति को खाना खिलाकर जब कामनी खाने लगी, लाडले की याद उसको ममता वश आने लगी। रख दिया भोजन वही डोरी पिंगूड़े की तरफ, मेरा नन्ना लाडड़ा मुँह से निकाल रहा था हरफ। मुँह किया नंगा वह ममता वश थी घबराई हुई, चीख मारी देखी जब वो आंख पतराई हुई। पीट कर बोली, हाय ये कैसा धोखा हो गया, मेरा नन्ना मौत की गोदी में ये क्यों सो गया। आ गया जा देव भी रोता हुआ तकदीर को, कर सका ना हाय हृदय की वो ऐसी पीर को। रात को 12 बजे थे सन्नाटा छा गया, जब मुसीबत देख कर जयदेव भी घबरा गया। कामनी कहने लगी, अब रखा है क्या रोने को, सो रहा पंगूड़े में मेरा बच्चा तो सोने दो। आज तक पूजा है मैंने माता की तस्वीर को, छीन सकती नहीं माँ मुझसे लोकड़वीर को, छीन सकती नहीं माँ मुझसे लोकड़वीर को। सर पंगूड़े पर रखा बच्चा के मुंह में चूम कर, फाड़ आंखें देखती थी इधर उधर घूम कर। हाँ मेरे हाँ बड़ी कामनी ने रोते रोते ये कहा, मैया मेरे नन्हे को ले जा रही हो तुम कहाँ। जगत जननी मैया मेरी गोद को खाली न कर, दोषी को कर दे क्षमा और तरस कुछ कर दास पर। दर्शन न करने दिया इस हार के अभिमान ने, क्या गुना तेरा किया इस नन्नी सी जान ने। छीन लो सब कुछ ये धन दौलत मेरा दाती, मगर मुझे ना छीनो ए मैया ये मेरा लगता जिगर। मेरी आंखों का उजाला छीन कर अंधा न कर, दाती दीपक के बिना हो जाएगा ये सुनागर। रो रो थे दोनों पिंगूड़े में लेटी लाश को, चमन में पा लेते सब कुछ से विश्वास हो। रोते रोते बीती और जब दिन चढ़ गया, रोते रोते रात बीती और जब दिन चढ़ गया। कामनी ने देखा रंग बच्चे का नीला पड़ गया, जिस्म था अकड़ा हुआ सब अंग ठंडे ठार थे। पति पत्नी रो रहे थे बैठे जारो जार थे। अष्टमी का दिन था बच्चे शोरगुल करने लगे, थालियां हाथों में लेकर घर घर फिरने लगे। छोटी छोटी कन्याओं ने पहने थे कपड़े नए, लोग अपने घरों में थे शक्ति पूजा कर रहे, लोग अपने घरों में देवी की पूजा कर रहे। ज्योत पर घर घर जग रही थी, होता जय जयकार था, कामनी के घर में छाया हुआ ही अंधकार था। लाश पंगूड़े में थी माँ रो रो थी घबराई रही, इतने में एक छोटी नन्नी कन्या दौड़ती आ गई। इतने में एक नन्नी कन्या दौड़ती वहाँ आ गई और कहा, मासी जी तुम कब जोत घर में जगाओगी, कंजक लेने के लिए तुम कब मुझे बुलाओगी। मैं अभी दो घरों से होकर यहाँ पर आऊँगी, तुम जगाना जोत में जयकारा बुलाऊँगी। थी गवाढ़न की लड़की कामनी ने प्यार से,
देखा लड़की की तरफ, बोली उसे पुचकार से, भगवती ही जाने क्या किस्मत मेरा फेर है, क्या जलाऊं जोत मेरे घर हुआ अंधेर है। कुछ ना समझी राज वो कन्या थी 5 साल की, दुख भरी ना बात जानी कामनी के हाल की। बोली मैं जाती हूँ मुझे हो रही अब देर है, 10 बजे आऊँगी मासी जी अभी तो सवेर है। मेरे आने तक अभी तैयार हो जाना तुम, देखना घर आई कन्या खाली ना लौटाना तुम। इतना कहकर घर से उतरी नीचे कन्या दौड़ कर, कामनी बोली पति से एक ठंडी आह भर थी, आशरदा आपकी मेरा कलेजा चिर गया, नन्हे की इस मौत से मेरा नसीबा फिर गया। होना था सो हो गया क्या अफसोस में, उठो पूंजो आंसू और आओ जरा कुछ होश में। नन्ना हमसे छिन गया ना किसी को ये खबर दो, जोत घर घर जल रही कोई सुनकर दुखी ना हो। आप भी सौदा ले आओ जाके अब बाजार से, मैं न मुँह फेरूंगी हरगिज मैया के दरबार से। डाल कर कपड़ा मेरे नन्हे का मुखड़ा मोर दो, दिल करो मजबूत अब ममता का बंधन तोड़ दो। रूठा है नन्ना तो रूठे, दाती न रूठे मगर, जोत दाती की जलाऊंगी मैं अब सब करके सबर। सीने पर पत्थर धरा जय देव ने परेशान हो, कामनी को ला दिया सब पूजा का सामान वो। चेहरे पर थी झूठी हंसी, दिल मगर गमनीन था, गिड़गिड़ा कर रो रहा जय देव अति दीन था। लाश बेटे की पड़ी पिंगूड़े में थी हो रही, फिर भी घर में श्रद्धा से शक्ति की पूजा हो रही, फिर भी श्रद्धा से माँ जगदम्बे की पूजा हो रही। कांपते हाथों में देखा जब जलाई ज्योत को, भगवती ने जोत में देखो मिलाई ज्योत को। 10 बजे बोला जयकारा, कन्या दौड़ी आ गई, खुशी खुशी से हुई बैठी यूं कहने लगी, लाओ मेरे सामने जो रखनी है बेटा धरो, और मैंने और के घर में भी जाना है अब जल्दी करो। कामनी रोते रोते तिलक कन्या को किया, चरण धोख जय देव ने चन्ना मत पिया। हाथ जोड़ पति पत्नी ने किया जयकार, जब तब खड़ी होकर कन्या बोली जोश में ललकार कर, कहाँ मेरा लोकड़ा क्यों अभी आया नहीं, मुझको बुलाया है तो क्या उसको बुलाया है नहीं, मुझको बुलाया है तो क्यों उनको बुलाया है नहीं। इतना कर कामनी के हृदय में ममता बढ़ी, कन्या के चरणों में माता माता कहकर गिर पड़ी। लोकड़ा तेरा भवानी गोद खाली कर गया, माँ मैं सच कहती हूँ नन्ना बच्चा मेरा मर गया। इतना कहकर हंस पड़ी दाती का उन्हें दोनों को, मुझ पे निश्चा करके मेरे बच्चे को आवाज दो, मुझ पे निश्चा करके मेरे नन्ने को आवाज दो। चीख कर दोनों चिल्लाए बेटा आओ आओ, माँ बुलाती है तुम्हें चरणों में आकर सर झुकाओ। भगवती की दया देखो फिर नसीबा जग गया, कामनी के सीने में आकर वो बच्चा लग गया, कामनी के सीने में वो आकर वो बच्चा लग गया। बेटा पाने की खुशी हे चमन हो कैसे बयान, घर बसा कर भक्ति झट हो गई अंतर ध्यान। कौन कहता है मैया कष्ट मिटाती है नहीं, कौन कहता है माँ आवाज़ सुनकर आती नहीं।
बेटा ही श्रद्धा न हो उसको बुलाना जानते, वह बसी घट घट में वह इतना ही नहीं पहचानते, वो घटी बस बस में वो इतना नहीं जानते, जिसकी भक्ति में चमन तू हर वक्त मस्त रहे, भवना वाली माता तेरी सदा ही जयकार हो, बोल साचे दरबार की जय, बोल अष्टमी की ज्योत की जय।